हैप्पी न्यू ईयर। ये मैं आपको बहुत बहुत नया साल मुबारक हो। मौसम में आपको भी बहुत मुबारक हो। नया साल बहुत बहुत मुबारक हो।
साल मुबारक हो। मौसम भाई आपको भी बहुत मुबारक हो, नया साल बहुत बहुत मुबारक हो। और जुनेद का है, जुनेद इसे नज़र नहीं आ रहा, उसके भी विश करना जुनेद को नया साल। बहुत ज़बरदस्त सिस्टम फायर हो रही है। ये सारे कैटल फार्म्स की यहाँ पे एडवर्टाइजिंग हुई भी है। ये सब्जवारी, इनके बहुत अच्छे जानवर होते हैं। सूरती, सब्जवारी, फिब्बी और जर्रार कैटल। ये मुझे जो पसंद है कैटल वो ये है, बेस्ट कैटल फिब्बी कैटल अपना है। और अब हम लोग देखें कहाँ जाते हैं। मज़ा आया, और अगर आप ब्लॉग अच्छा लगा तो इसको ज़रूर सब्सक्राइब करना, लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, चैनल को लाइक करना, वीडियो को शेयर करना। हमजा भाई अल्लाह हाफिज़ कह दो। हैप्पी न्यू ईयर। और हाँ, बहुत बहुत आपको न्यू ईयर की मुबारकबाद। आप लोगों को अल्लाह ताला इस नए साल में आपकी ज़िंदगी में बहुत सारी खुशियाँ लाए, आमीन, है ना। अच्छा भाई, अब आप दोनों ये आप लोग ये बताओ कि आपका जो है ना ये गुजरा हुआ साल था 2022 कैसा रहा? अच्छा माशाल्लाह, उम्मीद करें और आगे भी और अच्छा हो। जुनेद भाई आप बताएं आपका 2022 कैसा था? अल्हम्दुलिल्लाह का शुक्र अच्छा था। और आने वाले साल के लिए आपकी क्या एक्सपेक्टेशन है, कैसा रहेगा? इंशाल्लाह वो भी अच्छा रहेगा। मोहसिन भाई आपका 2022 कैसा था? अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है सर। और आने वाला साल पिछले से अच्छा ही जा रहा है, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है। और 2023 के लिए आपकी क्या वो है एक्सपेक्टेशन? सबका अच्छा जाए और हमारा भी अच्छा। हाँ भैया जरा आप भी तो बताओ। माशाल्लाह मेरा बहुत अच्छा गुजरा। क्यों अच्छा गुजरा? हाँ ये बताओ भाई, इनका आपकी मंगनी हुई, एंगेजमेंट हो गई 2022 में इनकी, और इंशाल्लाह 2023 में इनकी शादी का साल होगा। 2023 लग गया तो ये हमजा भाई की शादी का साल है। हाँ, 2 इन्होंने पाकिस्तान टूर भी मार लिए मुझे घर पे बिठा के। और इंशाल्लाह 2023 ताला इनकी शादी का साल होगा। और मेरा भी 2022 अच्छा रहा, 2023 भी इंशाल्लाह। नहीं, मेरा शादी का इरादा नहीं है अभी, नहीं, मैं बाद में शादी करूंगा। मैं शादी बाद में करूंगा, अभी मेरे खेलने कूदने के दिन हैं। ये तो ऐसे ही मुझे फंसाना चाहता है। इंशाल्लाह 2023 और आने वाली सारी जिंदगी हम सब की बहुत अच्छी रहेगी इंशाल्लाह।